योगेश, ये देख, इस बार ये भी लगा दी जाए क्या? ये नहीं भैया, छपरी लगेंगी एकदम। भाई को तो एस्थेटिक चाहिए। अरे ये वाली नहीं यार, थोड़ा एस्थेटिक वाली निकालो भाई। दोस्तों, झालर लेने आया हूँ, इस बार चाइनीज नहीं, मेड इन इंडिया लगवाऊंगा। दोस्तों, दिवाली पर लोग दिए से ज्यादा इलेक्ट्रिक दिए खरीदने लगे हैं। सुधर जाओ इंसानों, वरना कुछ टाइम बाद दिवाली का असली मतलब ही भूल जाओगे। डोगेश थोड़ा और ऊपर, हाँ अब ठीक है। दोस्तों, डोगेश की हेल्प से लाइट्स लगवा रहा हूँ, मैं क्यों करंट खाऊं भला। भाई ये लाइट नहीं, करंट का प्रसाद था। भैया इसलिए तो मैंने कहा था मुझसे लगवा लो। दोस्तों, दिवाली की लाइट तो लग गई, अब कल धनतेरस है, आप लोग थोड़ा प्रमोशन करवाते रहो, इस गरीब का घर भी चलता रहे।